हेलो श्याम भाई, आपके लिए बहुत बेहतरीन शायरी है। ज़रा गौर से सुनिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। सुहाना मौसम और हवा में नमी होगी, सुहाना मौसम और हवा में नमी होगी, आंसुओं की बहती नदी होगी। मिलना तो हम तब भी चाहेंगे आपसे, मिलना तो हम तब भी चाहेंगे आपसे जब आपके पास वक्त और हमारे पास सांसों की कमी होगी, हमारे पास सांसों की कमी होगी।